दोस्तों व्हीकल चाहे कोई भी हो, एयर कंडीशनर में अगर गैस खत्म हो जाए, ऐसी कंडीशन को आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो गैस इंडिकेटर को देख के। व्हीकल स्टार्ट करने के बाद एसी को ऑन कंडीशन में रख के अगर इंडिकेटर में आपको बबल देखने को मिलता है, इसका मतलब है एसी में गैस फिल करने का टाइम आ गया है। एंड सेकेंड मेथड में आप गैस पाइप को टच करके भी फिल कर सकते हो। अगर पाइप प्रॉपरली ठंडा नहीं होना है तो इसका मतलब है एसी में गैस फिल करना है। ये टोटल प्रोसेस आप घर पे ही कर सकते हो, लेकिन आपके पास किट एंड गैस होना जरूरी है। गैस एंड किट का लिंक आपको पिन कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और सर्विस सेंटर में अगर आप कराना चाहते हो, इन दैट केस वीडियो को एंड तक देखने से आप एक्सपर्ट होने के साथ साथ कुछ मनी भी सेव कर पाओगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। दोस्तों एयर कंडीशनर में गैस फिल करते टाइम आपको ध्यान देना है कि आप रिकमेंडेड गैस का ही यूज करें। जैसे मेरे पास है मारुति सुजुकी का वैगनर एंड आप देख सकते हो रिकमेंडेड गैस है फ्लोरॉन 134A एंड आज के डेट में इसका कॉस्टिंग है 575 रुपीज। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान देना है, टोटल प्रोसेस को कंप्लीट करते टाइम व्हीकल को इंजन ऑन स्टार्ट में हमें रखना है। एंड सिस्टम में अगर ऑलरेडी गैस फिल किया हुआ है तो उस गैस को हम लोग निकाल लेंगे। एंड इसके लिए ये जो एग्जॉस्ट कैप है इसे हम लोग खोल लेंगे एंड यहाँ पे हम लोग सेट करेंगे एग्जॉस्ट पाइप। क्लॉकवाइज घुमाने से सारा गैस सिस्टम से निकल जाएगा। ऑलमोस्ट 5 से 10 मिनट में सारा गैस निकल जाएगा। गैस एम्प्टी करने के बाद फ्लोरॉन 134A गैस कैन को हमें करना है सेट। क्योंकि हमने सिस्टम से सारा गैस को निकाल दिया है, इसीलिए कोई प्रेशर मॉनिटर का जरूरत नहीं है। टोटल कैन को हमें करना है एम्प्टी एंड इससे कैन का अंदर का सारा गैस चला जाएगा एयर कंडीशनिंग सिस्टम में। फाइनली होस पाइप को करना है सेपरेट। एंड क्रॉस चेकिंग के लिए सोप वाटर से लीकेज को भी हमें चेक कर लेना है एंड कैप को कर देना है बंद। इनसाइड केबिन में अगर आप चेक करो तो कूल एयर फ्लो आपको मिलेगा एंड प्रोसेस होता है कंप्लीट। सो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे, आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर कीजिए। Thank you for tuning Utopian Days.